विश्वसनीय खबरें यूट्यूब के माध्यम से आपके मोबाइल पर बढ़ते हैं प्रमुख खबरों की ओर। सबसे पहले हेडलाइन। संभाग के सबसे बड़े अस्पताल जवाहरलाल नेहरू चिकित्सालय के नर्सिंग कर्मियों ने रेजिडेंट डॉक्टर द्वारा महिला नर्सिंग कर्मी के साथ किए गए अभद्र व्यवहार और मारपीट के विरोध में संपूर्ण कार्य बहिष्कार कर चिकित्सालय के बाहर जोरदार प्रदर्शन किया। नेहरू चिकित्सालय के नर्सिंग कर्मियों ने बुधवार सुबह जेएलएन हॉस्पिटल के बाहर संपूर्ण कार्य बहिष्कार करते हुए जबरदस्त नारेबाजी करते हुए प्रदर्शन किया। मंगलवार देर रात नर्सिंग कर्मी वंदना मालिक के साथ नए ऑपरेशन थिएटर में फर्स्ट ईयर के रेजिडेंट डॉक्टर ईशान द्वारा अभद्र व्यवहार और जाति सूचक शब्दों का प्रयोग किया गया। नर्सिंग कर्मी ने थप्पड़ जड़ दिया। डॉक्टर ईशान होश में आओ। और ये वो भाई जी है जिनके सामने ये सारी घटना हुई थी। ये न्यू जी हाँ बताइए। मैम रात को क्या घटना हुई है आपके साथ और थोड़ा किसने करी है? थोड़ा तेज बोलना आप। एक बार तो हाथ दिखा दो। 1:30 बजे समथिंग केस फ्री हुआ हमारा न्यूरो का और भाई जी नीचे पेशेंट छोड़ने गए थे। उस टाइम में पूरी ओटी में अकेली थी और मैं सारे इंस्ट्रूमेंट वगैरह जमा रही थी। मैं अंदर ओटी में ही थी। थोड़ी देर बाद मैंने भाई जी को कॉल किया कि एक लिस्ट रह गई है किसी डॉक्टर से, तो वो भी लेते हुए आ जाना। इन्होंने बोला ठीक है दीदी मैं लेते हुए आ जाऊंगी। फिर ये ऊपर आए, इन्होंने सोचा कि हम 2 जने हैं, सेफ्टी पर्पज से इन्होंने गेट लगा दिया और गेट लगाने के बाद ये मेरे साथ काम करने लगे। ये अपना काम कर रहे, मैं अपना काम कर रही थी। थोड़ी देर बाद ही मुझे दूर से आवाज आने लगी गेट की, जबकि हमारे बाहर बेल लगी हुई है। बेल की कोई आवाज नहीं है। मैं बाहर गई तो अननेसेसरी ऐसे चिल्ला रहा था बाहर से एग्रेशन। मैंने कहा क्या हो गया? मैं इशारे कर रही, मैं वॉश हूँ। मैंने कहा रुक जाओ आप। मैंने उनको इशारे कर रही 5 मिनट रुक जाओ आप। फिर मैंने भाई जी को आवाज दी, भाई जी एक बार आप जाके देखो। तो उन्होंने जाकर देखा तो वो अंदर आया और मेरे ऊपर एकदम से सामने आ गया और पीछे दीवार थी। आए जा रहा बस आए जा रहा। मैं पीछे कितना पीछे हट दूँ, मैं पीछे हट रही। इतने में मैंने उनको बोला, मैंने ऐसे किया बस थोड़ा सा। उनको पता नहीं क्या लगा क्या नहीं लगा, उन्होंने एकदम से मुझे हिट कर दिया और उस टाइम भाई जी मेरे साथ ही थी। न्यू स्टाफ है? हाँ 2020 पोस्टिंग। क्या नाम था डॉक्टर ईशान। उन्होंने खुद बोला है, मुझे नाम बोला है कि तू अभी बोला तुझे जो करना है करके दिखा। जान से मारने धमकी दी और बोल के शराब। आप बाद में देना। आप इतना शायद ही कोई ज्यादा कर सकता है बिना पिए, किसी की हिम्मतों के बिना किसी वजह किसी बाजी उनके साथ वही थी, वही प्रेजेंट। आपका नाम? वंदना। ड्यूटी पे कार्यरत न्यू ओटी स्टाफ वंदना माली जी के साथ रेजिडेंट डॉक्टर ईशान ने नशे में धुत आकर, रात को उनकी ड्यूटी भी नहीं थी, नशे में धुत आकर एक महिला कर्मचारी के साथ मारपीट की। जब एक न्यूरो के केस को कंप्लीट करने के बाद जब वो इंस्ट्रूमेंट पॉज कर रही थी, डॉक्टर रात को 2 बजे क्या कर रहा था? ये जो भी घटनाएं हो रही है क्योंकि जो प्रिंसिपल है, अधीक्षक है, ये इनको बेलगाम कर रखे। जो छात्र मेडिकल छात्र यहाँ से पढ़कर हमसे सीख कर जाते हैं वो हमारी कॉलर पकड़ रहे हैं और हमारी महिला बहन बेटियों के साथ जो मारपीट कर रहे हैं ये हम बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेंगे। और सुप्रीटेंडेंट और प्रिंसिपल को ये बता देना चाहता हूँ, जो लंबे लंबे बातें करते हो सरकार से कि कोविड को हमने हराया है, कोविड तुम्हारे डॉक्टरों के ऊपर नहीं हराया। डॉक्टर कोविड को अगर मात दिए तो नर्सिंग स्टाफ ने दिए और जिस प्रकार से तुम अपनी केंद्रीय बस स्टेशन के बाहर कैंटीन पर लगे बाहरी मीटर पर शॉर्ट सर्किट होने से अचानक आग लग गई और अफरा तफरी मच गई। बस स्टेशन पर कैंटीन का संचालन करने वाले व्यक्ति के नीचे मीटर में शॉर्ट सर्किट के कारण धमाका हुआ और आग लग गई। केंद्रीय बस स्टेशन पर हुए शॉर्ट सर्किट से धमाके के कारण अफरा तफरी का माहौल बन गया। सूचना पर तुरंत रोडवेज के उच्च अधिकारी मौके पर पहुंचे और फायर ब्रिगेड को सूचना देकर मौके पर बुलाया। वहीं सूचना पर टाटा पावर के कर्मचारी भी मौके पर पहुंचे। जानकारी देते हुए रोडवेज बस प्रबंधक प्रशासन बजरंग लाल शर्मा ने बताया कि अचानक शॉर्ट सर्किट से आग लगने के कारण अफरा तफरी का माहौल हो गया। हाँ बिल्कुल, ये करीबन 9:30 पौने 10 के आसपास में जो केंद्रीय बस स्टैंड अजमेर है उसके बाहरी स्तर के ऊपर भी जहाँ जनता का आवागमन नहीं है वहाँ पे हमारे रोडवेज के जो बस स्टैंड के ऊपर लाइसेंसदार ये कैंटीन जो चलाते हैं, रेस्टोरेंट चलाते हैं, उनका पर्सनल मीटर लगा हुआ है। ये हमारी रोडवेज का पर्सनल मीटर नहीं है, इसलिए आम जनता को रोडवेज के किसी कार्यालय को किसी प्रकार की कोई बेदखलंदाजी नहीं हुई इसके लगने से। मगर ये जहाँ तक पता लगा है मिली जानकारी के हिसाब से
कि ये कैंटीन स्टॉलधारी का अलग से आपका पर्सनल मीटर है, जो वायरिंग शॉर्ट होने की वजह से इसमें आग लग गई। और आग लगते ही यहाँ लोगों को पता भी चला गया, जिसको मिट्टी डाल कर बुझा दी गई है, जिससे किसी जान माल की हानि किसी को नहीं हुई है। और अब वापस है जो लाइन सुचारू करके वापस टाटा पावर वाले आगे आ चुके थे। टाटा पावर को फोन करके बुलाया गया, टाटा पावर वालों को फ़ोन करके गया, RACB में भी सूचना दी गई इसकी, कॉल सेंटर पे फोन किया गया, कॉल सेंटर पे फ़ोन किया है, वहाँ से कोई नुकसान तो नहीं हुआ? और काम हो गया, कोई नुकसान नहीं। आपका नाम था? बजरंगलाल शर्मा, प्रबंधक प्रशासन, CBS आगार, अजमेर। रोडवेज बस से यात्री के बैग से नकदी और जेवरात चोरी होने के मामले लगातार सामने आ रहे हैं। जयपुर से अजमेर आते वक्त संजय माइकल के बैग से अज्ञात चोरों ने बैग में रखे सोने चांदी के जेवरात और कई कीमती सामान पार कर लिए। बस में यात्रा के दौरान यात्रियों के बैग से सोने चांदी के जेवरात और नकदी चोरी होने के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। इसी क्रम में मंगलवार को जयपुर से अजमेर आते वक्त दीप दर्शन कॉलोनी न्यू लिंक रोड निवासी संजय माइकल के बैग अज्ञात चोरों ने सोने चांदी के जेवरात और कीमती सामान पार कर लिया। जानकारी देते हुए सिविल लाइन थाने में हेड कांस्टेबल जगदीश प्रसाद ने बताया कि पीड़ित संजय माइकल ने लिखित में शिकायत देकर बताया कि वह परिवार के एक साथ जयपुर से अजमेर आ रहा था। इसी दौरान किशनगढ़ के पास रोडवेज बस खराब हो गई और कंडक्टर द्वारा उन्हें दूसरी बस में बैठाकर अजमेर के लिए रवाना किया गया। इसी दौरान एक अज्ञात व्यक्ति द्वारा उनके बैग से कीमती सामान और कुछ घड़ियां सोने चांदी के जेवरात थे वह पार कर लिए। श्री संजय माइकल जी ने एक तेरी रिपोर्ट लिख के दी कि मैं कल जयपुर से अजमेर आ रहा था, किशनगढ़ रोडवेज बस खराब होने से कंडक्टर ने हमारे को दूसरी बस में शिफ्ट कर दिया। वहाँ से दूसरी बस में हम बैठे थे, एक बैग तो मेरे बच्चे के पास 14 साल का बच्चा उसके पास रख दिया, एक सीट पर मैं अलग अलग, हम सब अलग अलग बैठ गए। वहाँ तो एक आदमी अज्ञात व्यक्ति बैठा था, उसने मेरे को कहा आप आगे बैठ जाओ, तो मैं उठ गया, सीट चेंज के लिए आगे बैठ गया। मेरा बैग उन्हीं के पास पड़ा था। हम ये अजमेर आ गए, अजमेर उतर के घर चले गए। घर जाने के बाद देखा तो बैग में मेरे जो सोने का आइटम है वो नहीं मिले थे। क्या आइटम था सर? ये सोने के चांदी के टॉप्स, पाइजे, ब्रासलेट, ऐसे छोटे मोटे आइटम थे। 2 घड़ी थी वो गायब थी, जिस पर उन्होंने आके यहाँ FIR दर्ज करवाई। राम सिंह जी SI साहब के जांच नाम की अनुसंधान जारी। पीड़ित कहाँ का रहने वाला सर? पीड़ित अजमेर दीप दर्शन सोसाइटी, गली नंबर 18, मेयो लिंक रोड, अजमेर। आपका नाम? जगदीश प्रसाद, हेड कांस्टेबल, रिस्ताना सिविल लाइन। रोडवेज बस से यात्री के बैग से नकदी और जेवरात चोरी होने के मामले लगातार सामने आ रहे हैं। जयपुर से अजमेर आते वक्त संजय माइकल के बैग से अज्ञात चोरों ने बैग में रखे सोने चांदी के जेवरात और कई कीमती सामान पार कर लिए। आज दिनांक 24/5/2022 को श्रीमान सुजीत शंकर जी IPS साहब प्रशिक्षु ने एक प्रकरण 117/2022 जो कि कोतवाली थाना क्षेत्र अजमेर का था, उसमें तफ्तीश कर रहे थे। दौरान तफ्तीश जिस मादक पदार्थ क्या नाम उसका मोहम्मद अल्ताफ़ को पकड़ा था, उसने बताया कि मैं मादक पदार्थ रसूलपुरा निवासी इमरान खान से खरीदता हूँ। उक्त सूचना पर हमें अवगत कराया गया कि इमरान खान को अगर अभी अपन डिटेन करें या तलाश करें तो उसके पास और मादक पदार्थ मिल सकता है। इस पर चूंकि मामला हमारे थाना क्षेत्र का था, हमने रपट डाल के उच्च अधिकारियों को अवगत कराते हुए रसूलपुरा इमरान की तलाश में निकले तो घर पहुँचे। घर पहुँचने पर घर वालों ने बताया कि वो JP नगर की तरफ गया हुआ है। हम JP नगर टेम्पू स्टैंड के पास पहुँचे कि टेम्पू स्टैंड के पीछे की साइड में उक्त इमरान, जिसको पूर्व में सुधीर कांस्टेबल जानता था, तो उसने पहचान करके बताया कि उक्त इमरान है। इमरान को उक्त मामले में वहाँ पहुँचते ही डिटेन किया। डिटेन करने के बाद उसकी सहमति ली। सहमति के बाद उसकी लोअर श्रीनगर पुलिस थाना क्षेत्र में खाकी का रोष दिखाकर एक लड़की से गैंगरेप की वारदात सामने आई। पीड़ित लड़की ने लोक लाज के डर से जहरीली वस्तु का सेवन कर आत्महत्या कर ली।
जी भैया, आज किसको लेकर के आए हैं? सर पूरी वारदात बताइए। सर हमारी बहन कानाखेड़ी निवासी थी, उसके साथ रेपकांड हो गया था 15 तारीख को रात को सर। दूसरे दिन 16 तारीख को उसने विषगत पदार्थ खाकर आत्महत्या कर ली थी सर। इसके बाद घर वालों ने थाने में जाकर रिपोर्ट दी तो थाने ने बिल्कुल भी सर उनकी सुनवाई नहीं की सर। उल्टा इनको डरा धमका रहा है, ना उन पर कोई कार्रवाई कर रहा है सर। क्या मामला, पूरा मामला सर रेप का मामला है सर, हमको पूरा मामला रेप का मामला सर। लड़की के साथ 5-7 जनों ने किया था, हमको जिन पे डाउट है। हम चाहते हैं निष्पक्ष जांच हो सर। आज 5-7 दिन हो गए, प्रशासन ने कोई जांच की ना हमें रिपोर्ट दी, ना उनको थाने बुला के किसी ने पूछताछ की सर। सर ये उनके गांव के लोग हैं जिन पे हमको शक है सर। हाँ, कोई पुलिस में होने का भी हमें पूरा डाउट है सर। तो हम चाहते हैं अगर कोई भी दोषी हो सर तो वो बिल्कुल ना बचे सर। सर नाम याद नहीं है सर। आज किससे मिले? सर आज कलेक्टर साहब से मिले। कलेक्टर साहब ने हमने फुल आश्वासन किया है, बोले निष्पक्ष जांच होगी बिल्कुल, जो भी दोषी है उसे छोड़ा नहीं जाएगा सर। प्रदर्शन हमारा बहुत ही उग्र प्रदर्शन रहा। अगर सर आज हमको 10-15 दिन के बीच में अगर न्याय नहीं मिला या अगर कोई अच्छे से कार्रवाई नहीं हुई तो हमारा फिर आज हम गांधी जी को मानते हैं, भगत सिंह को मानते हैं सर। फिर हमारा उग्र आंदोलन होगा सर। फिर सर मेरा नाम राजेंद्र सिंह रावत है, उपनाम KGF सर। अजमेर रेलवे प्रशासन द्वारा श्री JLO शिव मंदिर के में सम्मान समारोह का आयोजन किया गया। मुझे 5 टाइम पे रघुनंदन प्रसाद जी गौड़ साहब हमारे बीच हैं। 25 मई को 50 वर्ष पूर्ण होने जा रहे हैं स्थापना के। 25 मई 1972 को वैशाख माह की 13 को ये मंदिर की स्थापना की गई थी और आज हमारा सौभाग्य है कि हम इस दिन को मनाने के लिए उपस्थित हैं यहाँ पर और सभी रेल कर्मचारी इसमें शामिल रहे हैं। बहुत साधना से मंदिर बना है। नलिया, कैंट, भुज से भी लोगों का सहयोग रहा है। हर स्टेशन से यहाँ सहयोग आया था जब मंदिर का निर्माण हुआ था। हमने इस 2 दिवसीय कार्यक्रम ही आयोजित। JLN अस्पताल में नर्सिंग कर्मियों ने JLN अधीक्षक का पुतला फूका। नर्सिंग कर्मियों में रोष, गुस्सा है। नर्सिंग कर्मियों ने JLN अधीक्षक अनिल जैन का पुतला फूका। सुबह से अब तक लगभग 14 घंटे हो गए हैं। जिस महिला कर्मचारी के साथ डॉक्टर ने मारपीट की, बदतमीजी की, गलत जगह से छूने की कोशिश की, आज प्रशासन उस महिला कर्मचारी को न्याय देने के बजाय उस डॉक्टर को, उस रेजिडेंट डॉक्टर जिसको अभी 1 साल हुआ है आए हुए, उसको बचाने में लगा हुआ है। जबकि उस कर्मचारी जो उसको लगभग 60 साल तक चिकित्सालय में नौकरी करनी है, उस कर्मचारी का साथ नहीं दे रहा है। चिकित्सालय प्रशासन इधर उधर से जो गवाह थी, एकाकर्मी बाढ़ लेडी है, बाढ़ बाई जी है, उसको भी डराया धमकाया जा रहा है ताकि वो उसके फेवर में बयान नहीं दे। पुलिसकर्मी पहले भी तो हमको सपोर्ट करने की बात कर रहे थे, अब पुलिसकर्मी हम पर अनावश्यक दबाव बनाने की कोशिश कर रहे हैं।